ভেকেন্সি রয়েছে আপনার অফিস অফ द डायरेक्टर जनरल आसाम राइफल्स तरफ आपंकर भैकेंसी ठीक अच्छे ये आपंकर भैकेंसी रोचे फार्मासिस्ट जहाँ आपको डिटेल्स कहीदेवी वीडियो को कंप्लीट भाव में देखिए जो मैंने चैनल को नुआ आसमें सब्सक्राइब कर बेल आइकन पर क्लिक कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दिंतु और जो मैंने व्हाट्सएप चैनल टेलीग्राम ग्रुप में जॉइन होती डिस्क्रिप्शन में लिंक अच्छी आपने जॉइन हो जातु ऑफिस ऑफ द डायरेक्टर जनरल आसाम राइफल्स तरफ आपंकर भैकेंसी रोचे आसाम राइफल टेक्निकल ट्रेड्समैन रिक्वायरमेंट गोटे रैली आपंकर रोचे ठीक अच्छे यही नोटिफिकेशन आपंकर 30 जनवरी 2025 अलरेडी आसी सारी जार ऑनलाइन आवेदन चली 22 फेब्रुआरी 2025 लास्ट डेट रोचे आपंकर 22 मार्च 2025 आउ 2 दिन समय रोचे आपको कही रखुच्छी जो मैंने आवेदन करना आवेदन करना तो ये आपंकर भैकेंसी रोचे फार्मासिस्ट 8 गोटी भैकेंसी आपने देखा पाइबे फार्मासिस्ट रोचे 8 गोटी भैकेंसी एससी गोटे एसटी गोटे ओबीसी गोटे सॉरी ओबीसी आपको 2टी भैकेंसी रोचे ईडब्ल्यूएस गोटे अनरिजर्व आपंकर रोचे 3टी भैकेंसी यहीपरि भाव में आपंकर फार्मासिस्ट रोचे 8 गोटी भैकेंसी ये आपंकर बयस सीमा रोचे 18 ରୁ 25 मैक्सिमम रोचे 25 मिनिमम रोचे 18 ठीक अच्छे 18 ରୁ 25 ये आपको 100 टंकार एप्लिकेशन फी देवाक पड़ो आवेदन कला समय 100 टंकार एप्लिकेशन फी देवे जहाँ ऑनलाइन मोड में आप आवेदन करेंगे ये देखिपारे ये रोचे अकाउंट नंबर ये आप पेमेंट करेंगे ये आपको जो क्वालिफिकेशन रोचे फार्मासिस्ट में आपको देखो डिप्लोमा डिग्री बोध ये एलिजिबल आवेदन करेंगे ठीक अच्छे ये रोचे आप जो मैंने आवेदन करना एपर्यंत आवेदन करनी आप लास्ट डेट 22 मार्च 2025 एतिक रोचे इनफॉरमेशन जदि इनफॉरमेशन नोटिस आपको भल लगी था लाइक शेयर सब्सक्राइब करने को भूलें थैंक यू।